आज मैं आपके साथ एक देसी नुस्खा शेयर करने वाली हूँ और ये जो नुस्खा मैंने बनाया है इसमें वो सारी चीज़ें डली हैं जो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। इसमें मैंने गोला डाला है, सूखा गोला, इसे गरी भी कहते हैं, कहीं कहीं खोपरा भी कहते हैं। इसका बहुत ही अच्छा उपयोग होता है हमारे लिए, बहुत उपयोगी है ये। इसमें सेलेनियम पाया जाता है जो हमारी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, बीमारियों से लड़ने वाली ताकत हमारे शरीर में लाता है। और इसमें थायराइड के लिए उपयोगी है। इससे जो हार्मोन्स हैं वो बैलेंस में रहते हैं। इससे अच्छा कोलेस्ट्रॉल बनता है, दिल और दिमाग को मजबूत बनाता है, भूलने की बीमारी को कम करता है और दिमाग इससे एक्टिव रहता है। इसके लिए देखो मैंने बादाम लिए हैं, खसखस ली है और गोला लिया है। और तो पहले हम इसको अच्छे से काट लेंगे ऊपर से इस तरह। और ये मैं डाल रही हूँ इसमें दखनी मिर्च, सफ़ेद मिर्च भी बोलते हैं इन्हें। यह बहुत ही फ़ायदेमंद है आँखों के लिए, इससे आँखों की रोशनी तेज़ होती है। और ये मैं बादाम ले रही हूँ, 50 ग्राम मैंने बादाम गिरी ली है। ये हमें इसके अंदर डालना है। बादाम से दिमाग भी तेज होता है और शरीर में गर्मी आती है। और ये मैंने ली है 50 ग्राम खसखस। इसे खाने से चेहरे पे निखार आता है, हड्डी मजबूत होती है और फाइबर इसमें बहुत ज़्यादा होता है, तो कब्ज वगैरह भी नहीं रहती हैं। और सिर दर्द या कोई भी दूसरा हमारे शरीर का दर्द हो इससे दूर हो जाता है और अनिद्रा की बीमारी भी इससे दूर होती है। और ये मैंने ली है इसमें खरबूजे की मींग, खरबूजे के बीज होते हैं उसकी मैंने मींग ली है, ये 1 बड़ा चम्मच, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी। ये सारी चीज़ें मैंने गोले के अंदर भर ली हैं। और अब मैं इन्हें पकाऊंगी दूध में। तो ये मैंने 1 लीटर दूध लिया है गाय का। अगर गाय का दूध हो तो बहुत अच्छा है, और अगर गाय का दूध ना मिले तो आप दूसरा कोई दूध ले सकते हैं। इसमें हमें इसे पकाना है मंदी आंच पर, तेज नहीं रखनी है गैस। और इस पे आप प्लेट ना रखिए, जाली ढक सकते हैं। और इसे तब तक पकाना है जब तक कि दूध कम ना रह जाए, आधे से भी कम दूध ना रह जाए, तब तक आप इसे पकाएं। तो ये इस नुस्खे से हमारा दिमाग फुर्तीला होता है, दिमाग की कमजोरी दूर होती है और भूलने की बीमारी से राहत मिलती है। ये बहुत ही फ़ायदे वाला नुस्खा है, इसे आप ज़रूर इस्तेमाल करें। मैं तो इसे काफ़ी टाइम से इस्तेमाल करती हूँ, मेरी मम्मी बनाती थी और अब मैं बनाती हूँ। और इसका ये ध्यान रखें कि इसका जो ऊपर का ये कवर है ये हटना नहीं चाहिए, इसके अंदर बिल्कुल भी दूध नहीं जाना चाहिए, वरना ये अंदर की सामग्री सारी गीली हो जाएगी। तो इस बात का ध्यान रखिए। इसे खाने से सर्दी, जुकाम, नज़ला, कफ सारी परेशानियां दूर होती हैं, शरीर में फुर्ती रहती है और अनिद्रा की बीमारी दूर होती है, भूलने की बीमारी भी नहीं रहती। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक बार इसे बनाकर रख लें और फिर इसका सेवन करते रहें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। 100% बहुत ही उपयोगी है ये। ज़रूर बनाएं अपने घर में और उसको इस्तेमाल करें। देखिए इसका दूध थोड़ा कम रह गया है ना, पक के बिल्कुल कम हो गया है और उसका कलर भी चेंज हो गया है दूध का। तो अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। क्योंकि इन सब चीज़ों में फाइबर बहुत अधिक मात्रा में होता है, तो कब्ज वगैरह की शिकायत भी नहीं रहती है। पेट एकदम बढ़िया रहता है, पाचन तंत्र एकदम बढ़िया रहता है, चेहरे पे निखार आता है। पेट सही होगा तो चेहरे पे अपने आप ही चमक आ जाएगी। तो इससे पेट बहुत बढ़िया रहता है, दिमाग सही रहता है, दिल मजबूत रहता है, हड्डियाँ मजबूत रहती हैं। बहुत सारे फायदे हैं इसके। ये देखिए मैंने इसमें
ही पका लिया है। और अब मैं ये सारी सामग्री को प्लेट में निकाल के रखूँगी। इसमें बिल्कुल भी दूध नहीं गया है, एकदम सूखा सूखा है ये सारा। देखिए बिल्कुल सूखा निकला है। इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि इसके अंदर दूध ना जाए। ये सारा खाली करने के बाद हम इस गोले की जो है छोटे छोटे पीस कर लेंगे, क्योंकि फिर हमें इसको ये पीसना है। इसको काटने के बाद हम मिक्सी के जार में इसे पाउडर की तरह पीस लेंगे। तो गाइस, अगर आपको ये नुस्खा पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं और अच्छी अच्छी रेसिपी आपके लिए ला सकूँ, नुस्खे ला सकूँ, आपकी मदद कर सकूँ। तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें इस नुस्खे को और लाइक कर दें, कमेंट करें कि आपको ये कैसी लगी। प्लीज़ मेरे चैनल को आगे बढ़ने में मेरी मदद कीजिए। तो ज़रूर बनाएं आप इस नुस्खे को। इसे हर उम्र के लोग खा सकते हैं। जो बच्चे पढ़ने वाले होते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि दिमाग इससे मजबूत होता है। ये मैंने ली है धागे वाली मिश्री। चीनी या बूरा तो एक बार को नुकसान दे जाती है, लेकिन ये मिश्री अगर आप डालेंगे तो बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगी और इससे दिमाग शांत रहता है, दिमाग के लिए अच्छी होती है, कोई नुकसान नहीं होता है इसका। तो धागे वाली मिश्री लें और इसको मैं थोड़ा थोड़ा कूट लूँगी और फिर इसको मैं मिक्सी में बिल्कुल पाउडर जैसा पीस लूँगी। मैंने ये सारी सामग्री पीस ली है और मैंने मिश्री भी पीस ली है। अब हम इन दोनों को आपस में मिला लेंगे। तो ये मिश्री मैंने मिठास के लिए ली है। बड़े लोग इसको 2 चम्मच ले सकते हैं और बच्चों को 1 चम्मच देना है दूध के साथ। तो ये नुस्खा आपको दूध के साथ लेना है और रोज़ लेना है, डेली इसको यूज़ करना है। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, एकदम जांचा परखा नुस्खा है ये, बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें जो सारी सामग्री है वो सारी ही फ़ायदेमंद है दिमाग के लिए, और अच्छे से नींद आएगी तो दिमाग भी अच्छे से काम करेगा। और अच्छा कोलेस्ट्रॉल होता है इससे, कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता, बैड कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है, अच्छा कोलेस्ट्रॉल इसमें अच्छे से ग्रो करता है। तो इसके तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। दिल दिमाग दोनों मजबूत। इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैं इसे एक एयर टाइट डब्बे में भर के रख लूँगी। इसे हम फ्रिज में भी रख सकते हैं और बाहर भी रख सकते हैं, बस इसके अंदर नमी नहीं जानी चाहिए। और ये हमारा नुस्खा बनकर तैयार।